नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद सबसे पहले तो आप सभी का कि आपने मिमिक्री के मेरे सारे वीडियोस बहुत पसंद किए। अब एक और कुछ बिल्कुल अलग किस्म का पेश करने वाला हूँ। कारगिल फिल्म में जैसे कारगिल युद्ध हुआ था, उसमें जितने भी वेपन्स हैं उन सब की जो आवाजें वो मैं अपने मुंह से करने वाला हूं। जैसे मिसाल के तौर पर मैं ये कहूं कि अगर आपने मेरे वीडियोस को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया तो मशीन गन, हथगोले फेंक। अब सारा यही सुन लेंगे आप? सर वीडियो देखिए तो मजा कुछ और आएगा। सर सर पाकिस्तानी फौज वाले हमला कर रहे हैं सर। अगर वो हमला कर रहे हैं तो अटैक करो, फायर। भारत माता की, भारत माता की। है मेरे प्यारे वतन, है मेरे बिछड़े चमन, तुझ पे दिल कुर्बान, तू ही मेरी जान।
भारत माता की थैंक यू सो मच एंड प्लीज गुजारिश है आपसे, मेरे सब्सक्राइबर अभी सिर्फ 10,500 हैं, तो आपसे गुजारिश है मुझे 1 लाख तक पहुंचाना है। प्लीज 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 सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हो सके तो शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच एंड प्लीज एंजॉय द वीडियो। अगर आपको पसंद आए तो जय हिंद जरूर लिखिएगा। थैंक यू सो मच।